बंटी देख मेरे पास कितनी बड़ी पतंग है और ये कितनी अच्छी है। वाओ यार ये पतंग तो बहुत बड़ी है। अबे गरीब छू मत इसे, तेरी पतंग तो इतनी छोटी है, सड़ी सी पतंग है तेरी। बंटी दोस्त रो मत, मैं तेरे लिए इससे भी बड़ी और सुंदर पतंग बनाऊंगा, अभी देखना तुम। अबे तुझसे नहीं बनेगी मेरी जैसी पतंग, अगर तूने बना दी तो आज सभी लोग लाइक करेंगे। हाँ ठीक है, तू सबसे लाइक करवा। अभी मैं तेरे से भी बड़ी और अच्छी पतंग बना कर लाता हूँ। सबसे पहले मैंने ये पेपर ले लिया, अब इसको कट करके अच्छी अच्छी डिजाइन बना लेता हूँ। चलो अब बारी है इसको कलर करने की। वाओ ये पतंग तो बहुत ही सुंदर बनने वाली है। अब इसके ऊपर लकड़ी सेट करके टेप लगा देता हूँ। अब यहाँ धागा बांध देता हूँ। चलो अब बंटी दोस्त के पास चलता हूँ। ओए लगता है तेरा दोस्त डर के भाग गया। अबे मेरा दोस्त जरूर आएगा, देख लेना। वो छोटा सा बच्चा पतंग नहीं बना पाएगा। अबे ढोलू के बच्चे देख, मैंने तुझसे भी बड़ी और सुंदर पतंग बना दी है। बाप रे इतनी बड़ी पतंग। दोस्तों वीडियो लाइक करके कमेंट में नाइस लिख देना।